आप जानते हैं कि सोते समय हमें खर्राटे क्यों आते हैं? दरअसल जब सोते हुए व्यक्ति के नाक से अपेक्षाकृत तेज आवाज़ निकलती है तो इसे खर्राटे लेना कहते हैं। इसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहा जाता है, अर्थात नींद में आपकी सांस में अवरोध उत्पन्न होता है। इसके कारणों में नाक से लेकर श्वास नली तक कोई भी कारण हो सकता है। छोटी गर्दन, मोटापा इसके अन्य कारणों में सम्मिलित हैं। कुछ लोगों की तो श्वास नींद में पूरी तरह से अवरुद्ध हो जाती है। ये एक गंभीर समस्या है और लंबे समय तक यह आपके हृदय और मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव डालती है। इस अवस्था में नींद पूरी नहीं होती और व्यक्ति को दिन में भी थकान लगती है।